घरेलू उपाय में आपका स्वागत है। और आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं सूखी खांसी का एक बढ़िया घरेलू उपाय। जी हाँ, आप घर पर ही सूखी खांसी का इलाज कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में हम आज आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को ध्यान से देखते रहें। आयुर्वेद चिकित्सा में आपको हर बीमारी का इलाज मिलेगा। इसमें से सूखी खांसी का भी उपचार इसमें दिया हुआ है। अगर आपको भी इन दिनों से आपको भी कई दिनों से सूखी खांसी आ रही है तो उसे नज़रअंदाज ना करें। सूखी खांसी के कई कारण हो सकते हैं, जैसे वायरल इन्फेक्शन, सर्दी, फ्लू, धूम्रपान या अन्य रोग जैसे अस्थमा, टीबी, फेफड़ों का कैंसर आदि। सूखी खांसी के लिए आप चाहे तो कुछ घरेलू उपचार अपना सकते हैं। यह किफ़ायती भी है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है। आइए जानते हैं इसके बारे में। 1 चम्मच शहद। शुद्ध शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो कफ से राहत दिलाते हैं। सूखी खांसी को दूर करने के लिए आपको दिन में 1 चम्मच शहद 3 बार लेना होगा। गर्म पानी से गरारा करना। अगर आप नमक मिले पानी से गरारा करते हैं तो गले का दर्द और खांसी तुरंत ही गायब हो जाती है। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारा करने से आराम मिलता है। काली मिर्च। काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर खाने से गले को आराम मिलता है। हर्बल टी। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय खांसी में सबसे अच्छी मानी जाती है। तुलसी के पत्ते को पीसकर रस निकाल लें, फिर उसमें अदरक और शहद मिलाकर उसका सेवन करें। अदरक। अदरक को पानी में अच्छी तरह से उबाल लें, फिर उसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 3 बार पिएं। हल्दी। आप आधा कप पानी उबालें, उसमें 1 छोटा चम्मच हल्दी और 1 छोटा चम्मच पीसी काली मिर्च को मिक्स कर लें। आप चाहे तो इसमें दालचीनी की 1 छड़ी भी डाल सकते हैं। इसे उबालें और फिर इसे धीरे धीरे तब तक पिएं जब तक कि आराम ना मिल जाए। लहसुन। यह एंटीबैक्टीरियल होता है जो गले की खांसी को तुरंत ही गायब कर देती है। 1 कप में 2 या 3 लहसुन की कलियों को उबालें। जब पानी हल्का ठंडा हो जाए तब इसमें शहद मिलाकर पिएं। प्याज। आधा चम्मच प्याज के रस में 1 छोटा चम्मच शहद मिक्स करें और इसे दिन में 2 बार लें। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू उपाय जिन तरीकों से आप अपनी सूखी खांसी को घर पर ही सही कर सकते हैं। आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी। आशा करता हूँ कि आप भी इन तरीकों को अपनाएंगे और अपनी खांसी को घर पर ही इसका इलाज करेंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक या व्हाट्सएप जैसी जगहों पे शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल घरेलू उपाय सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे महत्वपूर्ण जानकारी वाली वीडियो लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।